फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। ये मैडम अभी हमारे पास में आई हुई थी और नेक पेन से काफ़ी परेशान थी और इनका हमने मैनेजमेंट किया, असेसमेंट पहले किया। असेसमेंट के बाद में फिर एमआरआई की रिक्वायरमेंट थी तो एमआरआई की हमने कराया था। एमआरआई में 4 जगह डिस्क बल्जेस थे, C3, C4, C4, C5 और C5, C6 के बीच में डिस्क बल्ज था। एक जगह हार्निएशन था। इनको दोनों हाथों में सुनपन आ रहा था और झुंझुनाहट भी हो रही थी और कई जगह ये दिखा करके आए। किसी डॉक्टर का हम नाम नहीं लेंगे और अभी काफी टाइम से हमारे पास में आ रही। लगभग कितना दिन हो गया मैडम आपको हमारे यहाँ पे? सर ऑलमोस्ट 20 डेज हो गया और हमने विदाउट मेडिसिन इनका काम किया है। बीच में हमने कपिंग थेरेपी भी करी है और मैनिपुलेशन किया है, मैनुअल थेरेपी किया है। आप थोड़ा अपना ब्रीफ देंगे मैम, क्या दिक्कत हो गई थी आपको? मुझे पूरी बॉडी में वाइब्रेशन स्टार्ट हो गए थे। पूरी रात नींद नहीं आती थी। ऐसे लगता था कुछ तो पूरी बॉडी में ऐसे मोटर जैसे चल रहा है। रात में सोने के बाद नमनेस आता था खूब हाथ में, पैर में। तो उससे मैं कितने डॉक्टर्स को दिखा डाला। सबने कभी दवा से चल रहा है, दवा लेते लेते परेशान हो गई, कुछ फायदा नहीं हुआ। एट लास्ट अभी यहाँ शिफ्ट हुए तो आपके पास आए। हमारे पास कैसे आए थे मैम? सर मैं तो गूगल सर्च करके ही आई थी। ओके, ठीक है। अभी कितना जो आपने मैनेजमेंट लिया उसमें कितने % आपको बेटर उसमें लगा? काफी मुझे 70% मेरा वाइब्रेशन कम हो गया है फिर 20 डेज में। 20 डेज में आपको 70% रिलीफ है। कोई मेडिसिन वगैरह दी हमने? कोई मेडिसिन विदाउट भी मेडिसिन नहीं। तो अभी हम मैडम का एक स्पेशल मैनेजमेंट करेंगे जिसको हम कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट ऑफ स्पाइन बोलते हैं। बेसिक मैनेजमेंट हो चुका है मैडम का अभी, तो वी विल रिकॉर्ड द ट्रीटमेंट फॉर द स्पेशल मैनेजमेंट ऑफ द स्पाइन एंड आफ्टर दैट मैडम का एक फीडबैक लेंगे। पेट के बल लेटिएगा, आराम से लेटेंगे मैडम, आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है? मैं मैनिपुलेशन कर रहा हूँ आपके स्पाइन का, जस्ट रिलैक्स। ऑलरेडी मैंने स्टार्ट कर दिया सीधे सीधे, इसलिए क्योंकि मैडम का पहले मैं कर चुका हूँ। मैंने सारे इनके स्पेशल टेस्ट जो होते हैं बिफोर गोइंग फॉर द मैनिपुलेशन वो सब करके रखा है। तो अभी मेरे को पता है कि क्या करना है, कैसे करना है। इसके पहले भी हमने किया था, वीडियो नहीं बनाया था। आज हम वीडियो बना रहे हैं। थोड़ा सा पास आ जाइए, जस्ट रिलैक्स रखिएगा। एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िएगा, ढीला छोड़िए, बस रिलैक्स। स्टार्टिंग में जब मैडम आए थे हमारे पास में तो इधर हम्प बना हुआ था, काफी ज्यादा परेशान थे उसको लेकर के। स्वेलिंग बहुत ज्यादा थी। अभी तो ये स्वेलिंग काफी कम हो गई, बहुत कम हो गया। जस्ट रिलैक्स रखेंगे। टेक ए डीप ब्रीथ, ब्लो आउट करिए, पूरा ब्लो आउट करिए, बस। लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए। एक लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए। सीधा लेटिएगा मैं और बाहर, आउट ऑफ द काउच बाहर आ जाइए और थोड़ा सा बाहर आ जाइए, ठीक। रिलैक्स रखेंगे, आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट रिलैक्स। डोंट हैव टू डू एनीथिंग, जस्ट रिलैक्स। रिलैक्स रखिएगा, हाँ, ढीला छोड़िए, बस। बैठिए, चलिए नेक का मूवमेंट करके देखिए और बताइए आपको कैसा फील हो रहा है। रिलैक्स है, बहुत रिलैक्स लग रहा है। मूवमेंट में काफी रिलैक्स है। बेटर लग रहा है काफी? हाँ, बेटर है। अच्छा, आप कौन से सिटी से आए थे मैम यहाँ पे? बॉम्बे, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में थी मैम, वहाँ पे भी इन्होंने ट्रीटमेंट लिया था और अभी हमारे पास में ट्रीटमेंट चल रहा है। अभी कितने % बेटर लग रहा है आपको ये ट्रीटमेंट के बाद में? अभी सर काफी रिलैक्स है। काफी रिलैक्स लग रहा है। हम कोई मेडिसिन यूज नहीं करते, कुछ सप्लीमेंट्स हैं जो नेचुरल सप्लीमेंट्स हैं, वो ग्लूकोसामाइन वगैरह वो यूज करते हैं। उसके लिए भी मैंने मैडम को बोला है लेकिन अभी इन्होंने लिया नहीं है। देखते हैं फिर फ्यूचर में अगर रिक्वायर्ड होगा तो करेंगे। मैं एक जो जनरल पब्लिक देख रही है इस वीडियो को, उनको ये बताना चाहता हूँ, एक अपनी तरफ से मैसेज देना चाहता हूँ कि अभी हमारे पास में बहुत एडवांस चीजें आ गई हैं। हम कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करते हैं, ड्राई नीडल करते हैं, मैनुअल थेरेपी करते हैं, कपिंग थेरेपी करते हैं। इन सब से हमारे पास में स्पाइन का बेस्ट टू बेस्ट मैनेजमेंट अवेलेबल है, जिसमें हम विदाउट मेडिसिन जो पेन किलर्स हैं, मसल रिलैक्सेंट्स हैं, उनके हार्मफुल इफेक्ट्स हैं, उनसे बच सकते हैं और सर्जरी से भी बच सकते हैं। आपको किसी ने सर्जरी के लिए भी बोला था? नो सर, सर्जरी के लिए नहीं बोला था, लेकिन जब मैंने एमआरआई कराई उसके पहले एमआरआई नहीं हुई। एमआरआई जब मैंने कराई तो मैंने देखा उनके 4 जगह डिस्क बल्ज थे और हर्निएशन था। ये कहीं न्यूरो सर्जन या ऑर्थो सर्जन के पास गए नहीं, जाते तो डेफिनेटली वो सर्जरी के लिए आपको बोलते हैं, ठीक है? गए थी, मैं सर न्यूरो सर्जन के पास गई हूँ। एमआरआई नहीं, एमआरआई कराया ही नहीं। जी, तो वो एमआरआई अभी मैंने कराया तो पता चला कि अंदर में इतनी दिक्कतें हैं। कोई बात नहीं, ठीक है। और आप लोग के पास में ये नंबर हमारा डिस्प्ले होगा, आप डिस्प्ले देखिए, नंबर हमको कॉल करिए। ऑनलाइन भी आप कंसल्टेशन लेना चाहें तो ले सकते हैं। आप पब्लिक जो जनरल पब्लिक है उसके लिए कुछ मैसेज देना चाहेंगे? यहाँ पे सबसे अच्छा बेस्ट ट्रीटमेंट होता है। जो जिसको कुछ भी प्रॉब्लम है यहाँ पे आइए, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। थैंक यू सो मच। एक परमिशन चाहिए आपकी, क्या वीडियो दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? क्या? ठीक, थैंक यू सो मच।